बिहार से हैं, डेहरी ऑनसोन हम लोग रहने वाले हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। और गया से पहले है डेहरी ऑनसोन, वहीं के हम लोग रहने वाले हैं। बीच में अच्छा, तो ये आप एक दूसरे को देख के हंसते हैं क्या? हम लोग जब कल फर्स्ट डे था तो जब ट्रीटमेंट हो रहा था, जब इनको देखे कि दर्द हो रहा था, हम भैया चुप रहिए। एक्चुअली हुआ था कि मेरे को भी दर्द हो रहा था, तो मैं इनको देख रहा था तो दर्द मेरा कम हो जा रहा था। तो अभी कम हो जा रहा था। क्योंकि इनकी तकलीफ मुझसे भी ज्यादा है। जी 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 अच्छा, थोड़ी देर भी तो आती है, हम हाथ हटा लेते हैं, तकलीफ दूर हो जाती है। जी तो ऐसे ही है। अच्छा, आपको क्या क्या प्रॉब्लम थी? हमको पूरा ज्वाइंट पेन था, पूरे शरीर में पूरा ज्वाइंट पेन था। मैंने ऑर्थोपेडिक डॉक्टर से मिला, नस रोग विशेषज्ञ से मिला, सारे लोग ने कहा कि वही डाइक्लोफेनिक वगैरह जो दर्द का दवा खाना पड़ेगा। जिसके वजह से हमको काफी, जब दवा खाते थे तो ठीक रहते थे, जब दवा छोड़ देते थे तो फिर एक मित्र ने कहा कि आप ये दवा खाएंगे तो और परेशानी आपका बढ़ते चला जाएगा, है ना। तो व्यायाम वाम के लिए बताया। आप भी वहीं से ही हैं क्या? आप वहीं साथ साथ ही आए हैं? साथ में इन्होंने ही हमको बताया कि भैया चलिए आप बहुत बड़ा मतलब आपको दो जने अलग अलग और दोनों जने ट्रीटमेंट दे रहे हैं आपको। बिल्कुल आपको कहा आपको आराम है? हाँ आराम है। इन्होंने कहा कि सरवानी सर के यहाँ चलते हैं, यूट्यूब हम लोगों ने देखा था तो हम कहे चलिए सर को हम धन्यवाद देंगे कि इतने लोगों को आप, मैं कल से काफी पेशेंट को देख रहा हूँ, काफी लोग लंगड़ लंगड़ के आ रहे हैं और वो बेचारे फिर ठीक होके जा रहे हैं। अब देखिए, उठ के बैठ के देखिए, एक पेशेंट और दिखाऊंगा, उठ बैठ के देखिए, आपको कोई तकलीफ तो नहीं है? नहीं दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं कोई परेशानी नहीं? नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कहीं जोड़ में दर्द नहीं है? नहीं।